कस्तूरी देवी। वो जाने के लिए तैयार हो रही थी यहाँ लोहा खान वाले घर पे, तो वो लोकियों की तोड़ने के लिए ऊपर चली गई, तार से तोड़ रही थी। वो 1100 वाली लाइन पे है जो वो उसका बैलेंस तार का नहीं बना, और वो से हुई। वो तो मैं पेशाब कर रहा नीचे दुकान पे से आकर के, तो एकदम बड़ा का बोला, उनका लाइट चली गई। सामने आया तो फिर बाद में जाकर के बाबूजी आपके तो ऊपर आग लग रही है, और मैंने कहा बड़ा का हुआ जो तो काम खत्म हो गया। इतना आकर के ऊपर जाके देखा तो सरिया था उनके हाथ में, जो वो उस पे तार पर पड़ा हुआ था 1100 वाले पर, वो हाथ में वो पकड़े हुए थे। उसको फिर मैंने कहा दूसरे बाहुता में आकर के उठाएंगे, तो एक डंडे से हाथ से तो छुटा करके दूर कर दिया। फिर ममता वालों ने उसको बांस से जाकर के तार से हटा दिया। महावीर नगर कायड़ रोड। क्वालिटी में दम, दाम फिर भी कम। डिजाइनर बेड्स, सोफा सेट्स, अलमारियां, मंदिर, झूले, ऑफिस फर्नीचर और भी बहुत कुछ। विशाल फर्नीचर, पुलिस चौकी रोड, केसरगंज, अजमेर। ममता मिष्ठान भंडार के पास का। हाँ, थाने पे पहले ये सिविल लाइन को दी थी, अभी इन्होंने फिर बाद में गेगल को दे दी। गेगल वाले आ रहे हैं, ये बताया कि भाई वहाँ से आ रहे हैं हम। वो 11,000 वाली लाइन थी पास में सामने, तो वो सरिया उसके जाकर के उससे टच हो गया, और ये एक तरफ वो पकड़े हुए था। 8 mm का सरिया जो होता है ना, उससे वो पेड़ को झुका रही थी लौकी को तोड़ने के लिए। वहीं पड़ी रह गई। मैंने जाकर के देखा तो पैर जले हुए थे, छाती फटी हुई थी। 63 वर्ष की रहने वाले सवाई माधोपुर के हैं, बाकी 30-40 साल से यहीं रहते हैं, लोहा खान नई बस्ती में, जेलर वाली गली में, कब्रिस्तान के पास। गोपाल लाल, अजमेर। इलेक्ट्रिक एवं प्लम्बिंग से जुड़े सभी सामान एक ही छत के नीचे उपलब्ध। LW इलेक्ट्रिकल। अधिक जानकारी के लिए DL टावर लिखकर हमें गूगल पर सर्च करें। इस दिवाली रंगों से सजाए अपना आशियाना, ऑफिस और प्रतिष्ठान। अजमेर पेंट हाउस पर चुने 1 लाख से ज्यादा शेड। 5 मिनट में पाएं अपना पसंदीदा कलर। नई पैकिंग में नई रेंज के साथ सभी कंपनियों के कलर उपलब्ध। एप्पल, विवो, सैमसंग, वन+, शाओमी सहित सभी कंपनियों के मोबाइल फोन और एसेसरीज रूप वॉच इन मोबाइल पर ऑनलाइन से भी सस्ते दामों पर उपलब्ध। रूप वॉच इन मोबाइल, मोनिया स्कूल के सामने, स्टेशन रोड, अजमेर। मोबाइल 968010100000।